वालेकुम वेलकम टू माय चैनल शानदार जायका विद अलीशा आज हम बनाएंगे सिंधी आलू टुक की रेसिपी चलिए आइए शुरू करते हैं मैंने चार आलू लिए इनको पहले छील लेंगे पीलर की मदद से ये देखिए इनको छील कर हम पानी में डिप करते जाएंगे साथ साथ पानी में नॉर्मल पानी में मैंने डिप किया है इसको और ये सारे इसी तरह हम सारे आलू को छील लेंगे अच्छे से आलू को छीलकर मैंने पानी में डिप कर दिए अब इसमें नमक शामिल करूँगी और इनको अच्छे से मसल मसल के इनको धो लूंगी ताकि जो इनके अंदर जो स्टार्च है ना वो रिमूव हो जाए अच्छे से इनको अच्छे से मैं दो तीन मिनट तकरीबन इनको अच्छे से मसल के धोंगी ताकि जो स्टार्च है वो इनका मैक्सिमम जो स्टार्च है वो रिमूव हो जाए इसके बाद इसको हम किसी भी साफ़ कपड़े से किचन टावर से की मदद से इनको जो ड्राई कर लेंगे इनका पानी अच्छे से खुशक कर लेंगे इनको साफ़ कर लेंगे तो ये जल्दी फिर काले भी नहीं होते इनका स्टार्च क्योंकि रिमूव हो चुका होता है ज़्यादातर तो ये देखें अच्छे से इनको वॉश करना है पानी ना रहे इसके अंदर इसको हम मोटे मोटे स्लाइसेस में राउंड रौ स्लाइसेस में कट करेंगे एक अगर आपके पास मीडियम साइज़ का आलू है तो उसके हम चार पीसेस करेंगे तो ये देखें कि मैंने अच्छे से इनको कट कर लिए तमाम जो है वो आलूओं को राउंड शेप में कट करना है कढ़ाई लेंगे उसको चूल्हे पे रखेंगे और उसको घी शामिल करेंगे जब घी एक एक मरतबा आपने टेम्परेचर को जो है उसके हाई कर लेना टेम्परेचर जो है वो घी को गर्म कर लेंगे फिर उसके बाद उसकी जो फ्लेम है वो मीडियम कर देंगे क्योंकि जो ये आलू है ये मोटे हैं इनको अंदर तक गिलाना है हमने ये अगर हम आँच को तेज़ कर देंगे ये बाहर से क्रिस्पी हो जाएंगे लेकिन अंदर तक कुक नहीं होंगे हमें बाहर से गोल्डन नहीं करने हमने अंदर तक कुक करने आप चाहें तो इस पॉइंट पे इसको बॉयल भी कर सकते हैं तो लेकिन मैंने इनको फ्राई कर रही हूँ तो इनको हल्की आँच पर ही आपने फ्राई करना है और चम्मच जो है उसकी मदद से इनको हिलाते जाना है इनको बस आपने क्रिस्पी गोल्डन नहीं होने देना है जब ये अच्छे से गोल्डन हो जाए तो हम इसको निकाल लेंगे और जो बाकी हैं उनको डाल के एक बार फिर वो डाल के गोल्डन करके निकाल लेंगे आलूओं को फिर सारे जब हो जाएंगे तो ये जब ठंडे हो जाए तो हम किसी भी जो है वो कटोरी की मदद से ये मेरे पास स्टील का ग्लास था तो उसकी मदद से इनको हल्के हाथों से प्रेस करना है ज़्यादा प्रेशर से इसको प्रेस करेंगे तो ये बिल्कुल ही पीसीस में हो जाएगा इसको बस हल्का सामने प्रेस करेंगे क्योंकि आलू जो है वो गले हुए हैं तो वो ईज़ीली प्रेस हो जाएंगे इनको प्रेस कर लेंगे ये देखें मैंने सारे जो है वो प्रेस कर लिए हैं अब इनको जो है ना हम हाई फ्लेम पे घी को गरम करके उसके बाद हम इनको शामिल करेंगे क्योंकि ये गले हुए हैं बस इनको हमने अब गोल्डन जो है वो कलर देना है ये बहुत मज़े की डिश है आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी मुझे पर्सनली ये दाल चावल के साथ बहुत पसंद है ये बहुत मज़े के लगते हैं बहुत चटपटे मसालेदार बहुत टेस्टी तो ये देखिए मैं आराम से हल्के हाथों से इनको ऑयल में डालती जा रही हूँ ये ऑयल जो है वो गरम है मैंने आंच जो है वो इसकी फ्लेम हाई रखी हुई है लो नहीं है इस पॉइंट पे क्योंकि हमें इसे क्रिस्पी अब करना है तो इस जब ये अच्छे से गोल्डन हो जाए तो हम इसको निकाल लेंगे और जो बाकी हैं उनको डाल के एक बार फिर वो डाल के गोल्डन करके निकाल लेंगे आलूओं को फिर सारे जब हो जाएंगे ये देखिए कितने अच्छे से गोल्डन हो चुके हैं ये भी हमारा दूसरा राउंड था ये भी हो चुका है कंप्लीट तो ये बहुत मज़े के लगते हैं क्रिस्पी क्रिस्पी बच्चों को बहुत पसंद आएंगे अ स्नैक्स यूज़ करें या फिर दाल चावल के साथ यूज़ करें बहुत मज़े के चटपटे से बहुत मज़े के बनते हैं इसके बाद हम इसकी जो है वो मसाला तैयार करेंगे अमूमन जो है वो इसको फ्राई पैन में ऑयल डाल के और इसका फिर कोटिंग करते हैं मसाले की लेकिन मैं इसको ऐसे ही गरम गरम पे ये मसाला ऐड करूँगी आप चाहे तो चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं लेकिन मैंने खुद ये इसके ऊपर जो है ना वो मसाला बना कर छिड़का है तो ये इसकी रेसिपी आपको कैप्शन में मिल जाएगी तो ये मिक्स करने के बाद कुछ स्पाइसेस हैं उनको मिक्स करने के बाद इस पर छिड़काव करके हमको अच्छे से जो है वो आलुओं के ऊपर कोट करेंगे इनकी मदद से किसी बाउल में शामिल कर लें आलुओं को उनके ऊपर चाट मसाला डाल के जब हिलाएँगे तो ये देखिए कितने अच्छे से कोट हो चुका है इसमें थोड़ा सा हरा धनिया शामिल करेंगे और इनको आप जो है वो लेमन जूस ऊपर छिड़के अगर बच्चों ने खाना है तो आप लेमन जूस जो है वो शामिल ना करें मैंने भी लेमन जूस शामिल नहीं किया क्योंकि मैंने आमचूर पाउडर जो है वो डाला था अगर आपने ये मसाला नहीं बनाना है तो आप ऊपर बस चाट मसाला छिड़क दें उससे भी ये बेस्ट बनते हैं ये देखिए कितने खूबसूरत बहुत मज़े के बने थे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ऐसी मजीद रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा थैंक यू